I am S.K. Mishra and I welcome you to the Sharp Career। कुछ शरीर से आवाजें निकलती हैं और हमेशा ही निकलती हैं रात दिन। उनकी अंग्रेजी क्या होगी? देखें, छींकना, छींकना, स्नीज, SNEEZE, स्नीज। ही स्नीज्ड ट्वाइस, वह 2 बार छींका। He sneezes many times a day, वो एक दिन में कई बार छींकता है। कफ, कफ माने खांसना, खांसने की अंग्रेजी कफ है। He coughed twice, वो 2 बार खांसा। इस प्रकार से अंग्रेजी बन जाएगी। खकारना की अंग्रेजी क्या है? खकारना तो आप जानते ही हैं, एक्सपेक्टोरेट खकारने की होती है। He expectorates every time, हर समय बुड्ढा खकारता रहता है। The old man expectorates every time, बूढ़ा हमेशा ही खकारता रहता है। अब देखें, डकार लेना, बेंच, डकार लेने की अंग्रेजी है he always benches after lunch, लंच खाकर, लंच लेने के बाद या डिनर लेने के बाद वह हमेशा डकार लेता है। खर्राटे लेना, खर्राटे बहुत बुरी चीज है। रात को खर्राटे आते हैं, दूसरे की नींद भी डिस्टर्ब हो जाती है। My sleep is disturbed when he snores, जब वो खर्राटे लेता है तो मेरी नींद उचट जाती है। उचट जाने की अंग्रेजी है My sleep is disturbed। हिचकी, हिकअप, he has hiccups, उसे हिचकी आ रही है, he has hiccups। हवा खारिज करना, ये तो आप जानते ही हैं, हंसते हैं इस बात पे। हवा खारिज करना, पादना जिसको कहते हैं। फाल्ट, अंग्रेजी है उसकी फाल्ट। माई अंकल फाल्टेड ड्यू टू गैस्ट्रिक ट्रबल, अर्थात मेरे अंकल हवा खारिज करते हैं गैस, क्योंकि उनको गैस बनती है, गैस्ट्रिक ट्रबल के कारण वो ऐसा करते हैं, यानी हवा खारिज करते हैं। हाफना, टू पफ, हाफने की अंग्रेजी है द ओल्ड मैन वाज पफिंग, बूढ़ा आदमी हाफ रहा था। मुंह से आवाज निकलती है हाफने वाले के। दांत किटकिटाना, जब क्रोध में किटकिटाते हैं। टू नैश अंग्रेजी होती है GNASH, ही वाज नैशिंग विद एंगर, वह क्रोध से उसके दांत किटकिटा रहे थे। वो दांत खींचकर उस पर चढ़ा जा रहा था क्रोध के मारे, पीटने के लिए। किलकारी, आउट क्राई, बच्चे की। I heard an outcry of a baby, मैंने बच्चे की किलकारी सुनी। फूंक मारना, ब्लो आउट, फूंक मारकर बुझा देना, पुट आउट भी होती है, ब्लो आउट भी होती है। He blew out the lamp, उसने फूंक मारकर लैंप बुझा दिया। कैसी लगी मेरी वीडियो? लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू वेरी मच।